हेलो गाइस। एयरबड्स प्रो ईयरबड्स जो होंगे जिसमें साउंड का इश्यू होगा तो वो रिप्लेस किए जाएंगे एप्पल के द्वारा फ्री में, तो ऐसी रिपोर्ट है। तो गाइस एयरबड्स प्रो जो है इसमें मैन्युफैक्चर किया गया था अक्टूबर 2020 से पहले। और ईयरबड्स प्रो ईयरबड जो होंगे रिप्लेस किए जाएंगे एप्पल के द्वारा फ्री में, जिसमें साउंड इशू होगा। और जो फॉलोइंग टेक जायंट ने कंफर्म किया कि जो स्मॉल परसेंटेज होगा ईयरबड्स प्रो यूनिट्स का वो फैकल्टी और अगर गलती पाया जाता है तो और ऑडियो सुनने में दिक्कत आ रही है तो रिप्लेस कर दिया जाएगा। और ये अफेक्टेड यूनिट्स जो होंगी मैन्युफैक्चर की गई थी अक्टूबर से 2020 से पहले। तो ऑल एयरपोर्ट्स प्रो यूनिट्स जो होंगी पिछले साल बेच दी गई थी और ये इस साल हैं अभी भी। और एप्पल ने इंट्रोड्यूस कर दिया अपना स्पेसिफिक सर्विस प्रोग्राम जिसमें अफेक्टेड यूज़र्स को मिलेगा नया ईयरबड, जहाँ पे ऑफ़र करेगा फ्री रिप्लेसमेंट ईयरबड्स का। और एप्पल ने पब्लिश किया डेडिकेटेड पेज में सपोर्ट साइट अनाउंस में, जिसमें नया प्रोग्राम्स स्पेसिफिकली एप्पल एयरबड्स प्रो को लेकर हुआ है। और ये जो प्रोग्राम है कवर करेगा जो एयरबड्स प्रो ख़राब है पिछले 2 सालों से और फर्स्ट रिटेल सेल में है यूनिट के, और ये अप्लीकेबल होगा पूरी दुनिया में। लेकिन इसको एक्सटेंड नहीं किया जाएगा स्टैंडर्ड वारंटी कवरेज के साथ ईयरबड्स को, यानी कोई वारंटी नहीं दी जाएगी। और ये सर्विस प्रोग्राम जो होगा एप्पल बड्स प्रो यूनिट्स का वो क्रैक करेगा स्टैटिक साउंड के अगर है ऐसा तभी रिप्लेस किया जाएगा। और जो साउंड्स होंगे वो इंक्रीज़ करेंगे लाउड इन्वायरमेंट्स को ड्यूरिंग एक्सरसाइज टॉकिंग ऑन द फ़ोन, तो मतलब आवाज़ बढ़ा दी जाएगी। और ये अगर मतलब इसको रिप्लेस तभी किया जाएगा अगर इसको लगाए हुए हैं आप और बाहर की आवाज़ ज़्यादा आ रही है, या एक्सरसाइज करते समय बात करते समय फ़ोन की आवाज़ ज़्यादा आ रही है। और जो अफेक्टेड ईयरबड्स प्रो यूनिट्स जो होगा इसको में अगर गलती पाई गई फैकल्टी एक्टिव नॉइज़ कैंसिलेशन फंक्शनैलिटी की, तो लॉस ऑफ बास हो सकता है या बैकग्राउंड साउंड जो हो सकता है स्ट्रीट और एयरप्लेन नॉइज़ आ सकता है। और जो अफेक्टेड ईयरबड्स प्रो जो होंगे वो सर्विस किए जाएंगे फ्री ऑफ चार्ज, और यदि रिप्लेसमेंट ज़रूरत हुआ तो वो भी किया जाएगा बिना किसी एक्स्ट्रा कॉस्ट के। एप्पल ने कहा है कि जो एयरपोर्ट्स प्रो जो हैं अगर अफेक्टेड नहीं है और कवर नहीं है किसी भी प्रोग्राम में और आपको एवं मेंशनड इशू है तो जो टेक जायंट ने एडवाइस किया यूज़र्स को ऐड करने के लिए एप्पल ऑथराइज्ड सर्विस प्रोवाइडर को, तो जो कि अपॉइंटमेंट लेगा आपको एप्पल रिटेल स्टोर पे या कॉन्टैक्ट एप्पल सपोर्ट पे। एयरबड्स प्रो जो होगा ये एग्जामिन की जगह किसी भी सर्विस पे वेरीफाई करेगा कि एलिजिबल है इस प्रोग्राम के लिए या नहीं। और जब आप एक बार कंफर्म कर लेंगे इस इशू को तो एयरबड्स प्रो जो होगा रिप्लेस कर दिया जाएगा। एप्पल ने कहा है कि कोई और एयरबड्स मॉडल जो होंगे इस पार्ट के प्रोग्राम नहीं होंगे।